हाई फ्रेंड्स, वेलकम बैक. न्यूज है, रशियन प्रेसिडेंट पुतिन इनवाइट्स डियर फ्रेंड मोदी टू रशिया. अरे वाह, चलो देखें. वीडियो शुरू करते हैं. वीडियो शुरू करने से पहले, अगर आप चैनल पर नए हो और आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से पहले सब्सक्राइब के बटन और बेल आइकन को क्लिक कर लो ताकि आपको हमारे सारे न्यू वीडियोस के नोटिफिकेशन मिल जाए जैसे हम अपलोड करें. अगर आपको वीडियो पसंद आता है प्लीज लाइक एंड शेयर. चलिए शुरू करते हैं. We will be glad to see our dear friend His Excellency Prime Minister Modi paying a visit to Russia. India next year will have a busy political schedule. The general elections in Parliament are scheduled for next year. We wish our friends every success. His attitude towards some complex developments, including the flashpoints like the Sichuan in Ukraine. Many times I advised him of how things have been going there. He is willing to do his utmost so that the issue is resolved by peaceful means this year. This year? We have outpaced the growth rates of the past year. Last year, it increased by, well, I'm not sure. Well, this year, 9 months of this year, we have surpassed all the growth that we had last year. Over 9 months only. So definitely this is due to the trade in oil and refined products and coal, not only energy. We also operate in high-tech spheres. We cooperate in these spheres, and we are gratified to note that despite all the turmoil happening worldwide, the relationship with our true friends in Asia, India, has been progressing incrementally. We know the stance of Prime Minister Modi, and we mentioned that repeatedly on many occasions. Well, his attitude towards some complex developments, including the flashpoints like the Sichuan in Ukraine, many times I advised him of how things have been going there. And I know that he is willing to do his utmost so that the issue is resolved by peaceful means. So we probably will delve into that deeper now, and we will give additional information to you on that. I'm sure that the colleagues have already talked that with you, but still we will give some additional comments. And definitely we will be glad to see our dear friend, His Excellency Prime Minister Modi, paying a visit to Russia. We will be able to discuss all the relevant current issues and talk the prospects of the Russian and Indian relationship. We have a lot, an open field of work ahead of us. So please convey my best, very best wishes to His Excellency. And please tell him that we want to see him. Russia, we expect him to come. Although I know that India next year will have a busy political schedule. Elections. The general elections in Parliament are scheduled for next year. We wish our friends every success in that. And we hope that anyway, no matter what the alignment of political forces would be, the traditional, conventional, friendly ties will persist between our nations. Correct. बहुत ही प्यारा बोल रहे थे, और मैं तो पहले देख रही थी तार को सीधी करने की कोशिश कर रहा था, टेढ़ी मेढ़ी थी कि भैया ये क्यों टेढ़ी मेढ़ी है. उसका सलूशन है कि नॉर्मली यहाँ पे उस टाइप की तारें हटा दी हैं. मतलब दूसरी टाइप की तारें आती हैं, जैसे एप्पल की आपने देखी होंगी, जो ऐसे इंटेंगल होती नहीं है. अच्छा, मैंने तो मटेरियल चेंज कर दिया लाइफ इन लोगों ने. बहुत अच्छा बोला. वो कह रहे थे कि भैया मोदी जी को कि वो इनवाइट करें कि अगले साल आप आओ हमसे बात करने के लिए. और मुझे ऐसे लग रहा है उनका काफ़ी, उनको ये लग रहा है कि इंडिया जो है वो इनका और यूक्रेन का वॉर जो है रोकने में हेल्प कर सकती है. अब मुझे नहीं पता कि हम कैसे हेल्प कर सकते हैं भाई, पर ऐसे लग रहा है कि कह कुछ ऐसे भी बोले थे कि भैया यूक्रेन का जो है
उसके बारे में काफ़ी बातें होती हैं मोदी जी के साथ इनकी, और उनको मोदी जी को काफ़ी चीज़ें ये डिटेल में बताते हैं। पर मुझे ये बात समझ नहीं आई, उन्होंने एक सेंटेंस पुतिन ने ये बोला कि आई हैव एडवाइज्ड मोदी अबाउट, और उसके बाद यूक्रेन वॉर का कुछ चेन चून करके कुछ बोला, तो वो मुझे बात समझ नहीं आई। अगर किसी को समझ में आएगा तो वो मुझे एक्सप्लेन कर देना किस चेन की क्या कुछ हुआ है, उसके बारे में कुछ बात करें क्या है। पर इससे ये लग रहा है कि इवन पुतिन की अब कोशिश ये है कि वॉर बंद हो जाए, पर वो ये भी बोले हैं कि हमारे रशिया जो है उसने काफ़ी मतलब कोल और एनर्जी की चीज़ें जैसे पेट्रोल पेट्रोल बेचकर जो है काफ़ी कमाई की है, तो उनका मतलब इकोनॉमी वाइज मुझे लगा वो बोल रहे हैं कि हमारा तो बल्कि बेटर हुआ है, यही बोल रहे थे ना। देखिए हुआ ये है कि अभी दूसरे पॉइंट पे पॉइंट ये है कि यूक्रेन जो है काफ़ी कोशिश कर रहा है मगर आगे नहीं बढ़ पा रहा। मतलब यूक्रेन का 20% पार्ट रशिया ने ले रखा है, ना रशिया आगे बढ़ पा रहा है ना यूक्रेन आगे बढ़ पा रहा है, तो वहीं पर ही अटक गए हैं। उसके बाद यूक्रेन का पैसा जो दूसरी कंट्रीज रही थी वो बंद हो गया, क्योंकि जगह जगह पॉलिटिकल फाइटिंग चल रही है। जैसे यूएस में भी इलेक्शन होने वाले हैं तो फाइटिंग चल रही है, तो सारे जो है मतलब फंडिंग रुक गई है, और सिमिलरली यूरोप में भी रुक रही है, तो जगह जगह फंडिंग रुक रही है, तो मतलब यूक्रेन को अब पैसा मिल नहीं रहा। जो पहले पैसा मिला था उससे वो कुछ भी एक भी इंच आगे वापस अपने लैंड को नहीं छोड़ा पाए, तो वहीं पर ही बस वहीं पर ही अब वहीं पर ही लग रहा है कि परमानेंट होने वाला है अनलेस रशिया और कोशिश करे आगे बढ़ने की। तो हमें यह पता नहीं, मगर इतना ज़रूर है कि यूक्रेन का पैसा भी जा रहा है और रशिया का ये पैसा धड़ाधड़ जा रहा है। मगर ठीक है, अभी काम चल रहा है, और अभी मिस्टर पुतिन के भी इलेक्शंस होने वाले हैं तो दोबारा होंगे, उसमें तो उनके अगेंस्ट कोई खड़ा नहीं हो रहा या तो जो खड़ा हो रहा था उसको प्रिजन में कर दिया है, निवालनी को भी जो है किसी और बहुत दूर प्रिजन में डाल दिया है, तो ये सब चल रहा है, तो ये तो चलता रहेगा। बट अच्छी बात है, उनको पता है कि इंडिया में इलेक्शंस होने वाले हैं, और वो मोदी जी को जो भी अपने तरीके से बेस्ट ऑफ लक है, और ये भी कहा है कि जो भी जीतेगा उससे हमारे रिलेशन फ्रेंडली होंगे, वो तो ऑब्वियस है, एवरीथिंग इज गोना बी ग्रेट, और अच्छी बात है बुला रहे हैं। मगर जैसे उनके भी इलेक्शन अभी होने वाले हैं, इंडिया के भी होने वाले हैं, यूएस के भी होने वाले हैं, तो सारी कंट्रीज में क्रिटिकल इलेक्शंस होने वाले हैं, तो अब आगे क्या होता है। मगर हम रशिया का तो सबको पता ही है, मिस्टर पुतिन रहेंगे, वो तो रहेंगे, यूएस में चेंज आ सकता है, और इंडिया में मोस्ट लाइकली मिस्टर मोदी रहेंगे, होने भी चाहिए, सब कुछ ठीक रहना चाहिए। नहीं, और उनको ये भी बोल रहे थे कि अब तुमको किसी ने पहले से ही इस बारे में यूक्रेन के वॉर से रिलेटेड जो है दे दी होगी, जब ये आए हैं जयशंकर, मतलब जयशंकर की किसी और के साथ मीटिंग्स हुई होंगी जिसमें उन्होंने अपडेट दिया होगा कि यूक्रेन की वॉर से रिलेटेड, और साथ में अब मेरे से भी तुम अलग से जो बात करने करेंगे शायद ऐसे लग रहा है होएगी, जिसमें और अपडेट दिया जाएगा। अब जयशंकर किस पर्पज से गए, ऑब्वियसली यूक्रेन वॉर के पर्पज से तो हमने जाना नहीं, क्योंकि भैया वो अपना हमारा तो हमें उसमें हमारा लेना देना नहीं है, तो मोस्ट प्रोबेबली जो मेरे ख्याल से ऑयल से रिलेटेड होगा, जो हम वहाँ पे गए होंगे कि हम ऑयल लेंगे उसकी कोई डीलिंग होगी, और उसके बदले में इंडिया से ये लोग क्या खरीदेंगे या क्या, मुझे तो यही लग रहा है कि उस वजह से जो है रुपये का अकाउंट है जो बढ़ता जा रहा है रुपये के का, अब तो मेरे ख्याल से उन्होंने मना कर दिया है कि वो इंडियन रुपीस में नहीं करेंगे ट्रेड। अच्छा। मगर जो बचा हुआ है वो सब चीज़ों के लिए इंडिया जो सप्लाई कर रहा है जिससे उनका पैसा यूज हो सके। पर तो बहुत बहुत मतलब जो रिलेशनशिप बिटवीन इंडिया एंड रशिया है वो देख के खुशी तो बहुत होती है भैया, सदियों के दोस्त हैं, सबसे दोस्ती रखनी चाहिए, रखनी चाहिए, क्यों नहीं रखनी चाहिए, हमारे साथ कोई बुरा थोड़े को उन्होंने किया, हमेशा अच्छा ही किया, जब हमारी टाइम ऑफ नीड थी तो रशिया ही आया था भैया हेल्प करने, अनलेस एंड अनटिल वो हमारे दुश्मन के साथ जाके मिल जाएं या हमारे अगेंस्ट कुछ करे तो बात अलग डिफरेंट है। डिपेंडेंस कम करना चाहिए, नहीं वो तो किसी पर भी डिपेंडेंट नहीं होना चाहिए, क्योंकि अपन इतना पावरफुल हो जाना चाहिए इंडिया को कि भैया किसी के ऊपर निर्भर नहीं हो बल्कि वो लोग हम पे निर्भर हो, ताकि हम जो भी हमारे अगेंस्ट खड़ा हो वो पहले 10 बारी सोचे। जैसे अभी हमने एक कोरिया की वो वीडियो की है तो उससे तो बड़ा गुस्सा आ रहा था, मैंने कहा जब इंडिया टॉप मोस्ट बनेगा ना फिर तुमको पता ही नहीं, वो लोग तो अपनी सोच के वैसे नीचे जाएंगे, वही तो देखना वो वीडियो मेरे ख्याल से किस में जाएगी, इंडियन अमेरिकन रिएक्शन में जाएगी, तो वो देखना, वो भी बहुत शॉकिंग था, उससे ये लगता है कि भैया वी नीड टू बी स्ट्रांग, वी नीड इंडिया को बहुत आगे बढ़ना चाहिए ताकि ऐसे लोगों को 10 बारी सोचें कि हरकतें क्या कर रहे हैं, अपनी गंदी सोच को ठीक करें। तो चल अभिषेक और ना अपने थॉट्स चलते हैं, मिलेंगे नेक्स्ट।
वीडियो में बहुत ही जल्द। टिल देन टेक केयर एंड बाय बाय। तो अगर आप मेरे इस चैनल पे नए हो तो जल्दी से सब्सक्राइब के बटन को हिट करो और बेल आइकन को क्लिक करो ताकि आपको मेरा जब नया वीडियो मैं लगाऊं आपको उसके बारे में जल्दी से पता चल जाए।